मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स की पॉपुलैरिटी दिन पे दिन कम होती जा रही है और मैकेनिकल कीबोर्ड्स दिन पे दिन मार्केट में बड़े ही अच्छे तरीके से छा रहे हैं। इस ट्रेंड की वजह से काफ़ी ब्रांड्स चीप मैकेनिकल कीबोर्ड्स रिलीज कर रहे हैं धड़ल्ले से, जो कि एक वक्त में काफ़ी महंगे प्राइस पर रिलीज किए जाते थे। अगर एक बार भी आपने मैकेनिकल कीबोर्ड इस्तेमाल किया है, मेरा मतलब एक्चुअल मैकेनिकल स्विचेस के साथ, तो मुझे नहीं लगता फिर आपको कोई पुराना कीबोर्ड पसंद आएगा। और तभी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कुछ बेस्ट एंड चीपेस्ट मैकेनिकल कीबोर्ड्स जो आप अभी के अभी खरीद सकते हैं, और आप इन सभी को हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आसानी से खरीद सकते हैं। तो मेरा नाम है सुलेमान खान और बिना किसी बीसी के, मेरा मतलब है भाई बातचीत के, आगे बढ़ाते हैं अपना शो। तो पहले नंबर पे हमारी लिस्ट में है रेड ड्रैगन क्यूमारा K552। दोस्तों, इसे प्लास्टिक से बनाया गया है और इसके नीचे हमें एक मेटल प्लेट मिलती है ताकि हमें एक अच्छा रिजिड बेस मिल सके। इसके अंदर हमें न्यूमेरिक कीपैड यूनिफॉर्म साइज में देखने को मिलता है, तो अगर आपको एक सेपरेट न्यूमेरिक कीपैड की ज़रूरत है तो इसे देख लीजिए। इसके की कैप्स के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल किया गया है वो ABS प्लास्टिक है, जो कि काफ़ी मिनिमम है की कैप्स के लिए। ये कीबोर्ड इस्तेमाल करता है ऑटोमो रेड की स्विच, जो कि क्लेम करते हैं कि चेरी रेड MX से कंपेयर किए जा सकते हैं। ये कीबोर्ड काफ़ी लाइट है और इसका वजन तकरीबन 875 ग्राम्स है, जिसे इसे कैरी करना आसान हो जाता है। रेड ड्रैगन क्यूमारा चेरी रेड MX के लिए ऑटोमो स्विच को स्वैप करता है और डिफरेंस काफ़ी कम नोटिसेबल है दोस्तों। बाकी सब गेमिंग और टाइपिंग इस कीबोर्ड में करके काफ़ी अच्छा सा एक्सपीरियंस मिलता है। इसके अंदर हमें एंटी घॉस्टिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, तो आपको अनरजिस्टर्ड की स्टॉक की फिक्र करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर सिर्फ 87 कीज़ हैं जिसको आप काम में ले सकते हैं। तो इसे खरीदने से पहले आपको अपनी प्रायोरिटीज़ को ज़रूर ध्यान में रखना होगा, और इसी के अंदर आपको रेनबो बैकलाइटिंग बहुत सारे मोड्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो अगले नंबर पे हमारी लिस्ट में है एंट eSports MK3400 V2। इसके अंदर हमें प्लास्टिक बिल्ड देखने को मिलता है दोस्तों, एल्युमिनियम प्लेट के साथ उसके नीचे, और इसके अंदर हमें एक पाम रेस्ट भी देखने को मिलता है जो आपको जो कीबोर्ड एक्सपीरियंस को और भी ज़्यादा इन्हांस कर जाता है। ये कीबोर्ड इस्तेमाल करता है फुल फ्लेज्ड 108 कीज लेआउट 12 सेपरेट बटन्स के साथ मल्टीमीडिया कंट्रोल के लिए। इसके की कैप्स बिल्कुल भी हिलते ढुलते नहीं हैं और अपनी 2 रबराइज्ड फीट के साथ स्लिपिंग के चांसेस भी बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। ये चेरी ब्लू MX स्विचेस का काउंटर पार्ट इस्तेमाल करता है बिना किसी मेंशन के स्विच मैन्युफैक्चरर्स की तरफ से। इसका फीडबैक और क्लिक साउंड भी बहुत सेटिस्फाइंग है। इस प्राइस रेंज में इस कीबोर्ड के अंदर RGB बैकलाइट डेक है, जो कि ट्रांसिशन की जा सकती है की कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल करके, जो कि ब्रांड भी मेंशन करता है। ये नॉन कॉन्फ्लिक्ट कीज प्रोवाइड करते हैं, जो कि बहुत फैंसी वे है ये कहने का दोस्तों कि हर क्लिक एक रिस्पॉन्स जनरेट करेगा, चाहे जितनी भी कीज एक साथ प्रेस की जाए। इसका पाम रेस्ट एक नाइस टच देता है, क्योंकि मुझे भी कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा अपनी रिस्ट को रखकर। अगले नंबर पे हमारी लिस्ट में रेड गेयर शैडो ब्लेड। दोस्तों, ये उन लोगों के लिए हैं जो कंफर्ट का ज्यादा ध्यान रखते हैं। इसके अंदर कंप्लीट कीबोर्ड लेआउट है सभी कीज के साथ। इसके अंदर हमें फ्लोटिंग की कैप्स भी देखने को मिल जाते हैं, जो प्रोवाइड करते हैं कंफर्टेबल एंड स्मूथ टाइपिंग एक्सपीरियंस। ये कीबोर्ड आता है मीडिया कंट्रोल डायल, की कैप रिमूविंग टूल और डिटैचेबल रिस्ट रेस्ट के साथ, जो कि स्ट्रेन को ख़त्म कर देते हैं। ये कॉस्मिक बाइट से थोड़ा ज़्यादा हैवी है, लेकिन ये काफ़ी वर्दी है। ये एक वायर्ड USB कीबोर्ड है, जो कि क्लिकी ब्लू स्विचेस एंड विंडोज़ की लॉक फंक्शन के साथ आता है। दोस्तों, आप इसमें गेम्स खेल सकते हैं, लंबे डॉक्यूमेंट्स टाइप कर सकते हैं इसके मज़ेदार क्लिकी साउंड के साथ। इसमें हमें 22 स्पेक्ट्रम LED मोड मिलते हैं, जो कि डिफरेंट बैकलाइट ऑप्शंस में साइकिल करने में हमें मदद करते हैं। दोस्तों, ये एक शानदार फुल डेक मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्तों, और इसमें एडजस्टेबल लाइटिंग इफेक्ट्स हैं रिस्पॉन्सिव क्लिक्स के साथ। इसका सिर्फ एक ड्रॉबैक ये है कि इसमें हमें लेफ्ट फंक्शन की नहीं मिलती, और इसका सब पार क्वालिटी रिस्ट रेस्ट, जो कि बार बार डिटैच होता रहता है दोस्तों। आखिरी नंबर पे हमारी लिस्ट में है Zebronics Max Plus। ये एक फुल साइज कीबोर्ड है 115 कीज के साथ, और इसमें हमें डेडिकेटेड 11 मीडिया कीज भी देखने को मिलती हैं। और इस कीबोर्ड का एक फ्लैटन लुक है, जो कि स्लीक है दोस्तों, और बिल्कुल भी चीप मैकेनिकल कीबोर्ड की तरह
नहीं लगता। ये कीबोर्ड दोस्तों थोड़ा हैवी है इसकी मेटल प्लेट की वजह से, और ये गुड क्वालिटी ब्रेडेड केबल के साथ भी आता है और एक USB कनेक्टर के साथ। इसमें कोई रिस्ट रेस्ट देखने को नहीं मिलता। ये कीबोर्ड काफी जबरदस्त काम करता है इंक्लूजन ऑफ डबल इंजेक्शन की कैप्स की वजह से, जो कि काफी क्वाइट की ट्रैवल इंड्यूस करते हैं, और इस कीबोर्ड को लंबे समय के इस्तेमाल के लिए खास तौर से इसे डिजाइन किया गया है। ये 7 लाइट मोड्स के साथ आता है दोस्तों, और ये ब्राइटनेस चेंज अप टू 5 लेवल्स भी सपोर्ट करता है, और इसमें हमें कोई डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर की भी जरूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती। दोस्तों आखिर में बस आप लोगों से यही कहना चाहूंगा कि ये कीबोर्ड काफी फीचर्स के साथ लोडेड आता है, और इसमें हमें डबल इंजेक्शन की कैप्स, डिसेंट मैकेनिकल स्विचेस एंड RGB लाइटिंग इफेक्ट्स मिलते हैं, जो आपको और किसी अफोर्डेबल मैकेनिकल कीबोर्ड में देखने को शायद ही कहीं मिले। तो दोस्तों ये थे कुछ बेस्ट एंड चीप मैकेनिकल कीबोर्ड्स। आपको इनमें से सबसे ज्यादा अच्छा कौन सा लगा बताना मत भूलिएगा हमें नीचे कमेंट सेक्शन में, और चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुक्रिया।